हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं जॉन टुंडल, आप देखो टेक्निकल जेम वर्ल्ड। दोस्तों आज का जो टॉपिक है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि दोस्तों मेरा पिछले वाला जो वीडियो था एनिमल टॉपिक के ऊपर, मतलब एनिमल वीडियो आप कहां से डाउनलोड कर पाओगे विदाउट एनी कॉपीराइट के, ठीक है। एंड आज का जो टॉपिक है दोस्तों उसी का रिलेटेड है, मतलब आप चाहे कितना भी साउंड इफेक्ट ले लीजिएगा, आपका कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा, ठीक है। एक्चुअली दोस्तों मैं आप लोगों के लिए दिलाया हूँ 50 नहीं टोटल 200+ साउंड इफेक्ट जो कि बिल्कुल फ्री है, ठीक है। मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक जो है दे चुका हूँ, आप ले लीजिएगा। उससे पहले आप एक बार ये कुछ साउंड इफेक्ट आप खुद एक बार सुन लीजिए, ठीक है। एंड दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरा हर वीडियो आपके पास पहुँच रहा है एंड मुझे भी मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। Oh, no, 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 no. আপুনি আহিলে মোক জনাব।